This is the DEM lecture number 8, and today we are talking on the core. The last lecture, if you remember it, we talked about this core diameter, the steps over there, and I told you in approximate way that you have to first of all select your step width over there, and then the second step, and the third step, fourth step, fifth step, and this table was there, and you found out the, your actual BM that was working over there at that time. Now, after this one, we have over here today, we are going to talk on the core parameters again. And this is actually a table not scanned with me, so I'm taking this one. So this is the first thing I have over here, just tabulating all the data, because tabulation is very important whenever a design is done. What was the core diameter? G. Previously calculated. Kamal. Kar do bhai, mujhe baar baar phir idhar jana padega, idhar apni sheet par. What? 126 mm. Please, ye data nikal lijiye. 126 mm. Over there, what was the radial build of low voltage coil? Radial build of low voltage coil, G. And the similar radial build of the high voltage coil. And then the last thing was the radial clearance. The radial clearance of between low voltage and high voltage over here. Certainly this is for 11 kV over there, and the radial clearance between core and low voltage. This one is fixed at 3 mm over here, and this one I told you this is either A or alpha, and I told you this can be selected between something from 10 to 25 mm. The larger the size of the transformer, the larger oil duct over there. So I am selecting over here as per according to the book at 10 mm. It can be 15 mm, 12 mm, but we can vary this one. The radial build kya thi last? Yeah, oil duct. Yeah, A. The asbestos sheet or the fiber sheet jo humne core ke upar chadani hai, if you go back on lecture number 7, ye aapka steps honge, the yellow color circle hai, usko circular banane ke liye aap uske upar chhota sa ek asbestos ki sheet aayegi to prevent it from heating also the core also, because when you heat the core, permeability will be different. Hamara maksad sirf ye hai ki wahan tak flux jaye, heat na jaye. So this sheet over there, the circular sheet, is going to be made up of some wooden pulp or maybe asbestos or some other material. That thickness over here is equal to 3 mm. Theek hai? It can vary certainly, but smaller the better, because jitni zyada hogi utni aapki fluxes कम जाएंगे, इट विल बी हैविंग अ रिलक्टेंस मोर ओवर देयर. जी रेडियल बेल्ट क्या थी जी, लो वोल्टेज कॉइल की और हाई वोल्टेज कॉइल की? ये शायद शायद ना करो, आई वांट एन एग्जैक्ट आंसर ऑन दिस वन. ओके, इट वाज डैम लेक्चर नंबर 16, दिस वाज 19, नहीं नहीं 19 mm, इट वाज फॉर लो वोल्टेज. लो वोल्टेज वाज 19 mm, एंड फॉर डैम लेक्चर नंबर 5, दिस वन वाज 33 mm. So this is 33 mm over here. So now over here I have to make a small table. जी जी. Layers add करते हैं अपने last time उसको two layers से पिछले. जो low voltage winding है. Low voltage winding में अपने layers का था, layers add करें. सर layers का फायदा current के उसके ऊपर होता है, cooling effect वगैरह उसके ऊपर आता है, क्योंकि वो parallel में add कर. Parallel में add हो रहे हैं. नहीं parallel में नहीं add हो रही हैं.
हाँ सॉरी कमिंग ऑन टू दिस वन लेयर नंबर दिस वॉज द हाई वोल्टेज वाइंडिंग ओके दिस वॉज द लो वोल्टेज वाइंडिंग इन दिस लो वोल्टेज वाइंडिंग आई टोल्ड यू दैट वेन यू आर गोइंग टू हैव लेयर्स कनेक्टेड ओवर हेयर दिस लेयर वेयर इज अ डायग्राम दिस वॉज इन लेक्चर नंबर 5 आई गेस यस हेयर दिस इज सपोजिंगली लो वोल्टेज ओवर हेयर दिस इज द ऑयल डक्ट ओवर देयर दिस इज वन कंडक्टर दिस वन This is one conductor. This is one conductor. ये 32 turns यहाँ पे हो रही हैं 32 turns यहाँ पे हो रही हैं Same current flow कर रहा है उसमें से मैंने split नहीं किया है Layers में करने का मकसद सिर्फ ये है कि the length of the transformer is not very much. मैं उसको elongate कर रहा हूँ लेकिन मुझे उसको नुकसान भी होगा हाँ mechanical height wise mechanical stability है depth wise में जाऊँगा तो मेरे core copper losses बढ़ेंगे और कॉपर लॉसेस क्यों बढ़ेंगे फॉर ऑब्वियस रीजन बिकॉज द डायमीटर इज बीइंग एक्सटेंडेड ओवर बिल्कुल बिल्कुल ओके सो आई हैव ओवर हेयर दिस इज द टेबल ओवर हेयर दिस टेबल हैज एक्चुअली 3 एंटिटीज ओवर हेयर दिस वन इज रेडियस दिस वन इज डायमीटर This is the core diameter over here, certainly. So, the core diameter we already know. This is equal to 126 mm. Half of 126 is G, 63. So, the radial gap between core to low voltage coil. So over here this is 3 mm, so I'm going to add plus 3 mm here and add over here how much? Sir 66 Radial gap between core to the low voltage coil. When it I'm talking about the radius half region. So ek side ka 3 mm add hoga. When I have diameter 3 plus 3 6 mm. Ye table banane ka maksad sirf ye hai ki aapko pata chal sake ki when I'm talking about this is the core. Theek hai? And if I have this core over here with me, this is the center. From here to here, this is my D by 2. And then afterwards, you are going to have, let me use another color. This is the almost. So this one is 3 mm. So radius will be from this point to D by 2 with plus 3 mm. So 3 mm will be added here also and this one is D by 2 also. ठीक है? So you are getting this one. हाँ जी, क्या कुछ कह रहे थे? Strips in parallel. ये वही चीज़ है. मैं parallel का समझ रहा था कि connected parallel में नहीं है वैसे रखी parallel में. बिल्कुल ऐसे ही 1W by 2 जो बंडल कंडक्टर्स और जो लेयर्स हैं वो इस एक स्ट्रिप के अंदर की जो लेयर्स हैं जो कंडक्टर्स जिस तरह उसने प्लेस किए मतलब हमने 17 और 54 के साथ प्लेस किए सो दिस इज 66 mm एंड दिस वन इज 132 mm सो द नेक्स्ट थिंग ओवर हियर इज द लो वोल्टेज कॉइल इनसाइड डाया These are very important parameters because based on the inside dia and the outside dia, we are going to calculate the data. So this one would be, the inside dia will be equal to the same, this will be equal to 66 mm. And here this will be 132, same values because that is the inside dia. Then I have the radial build. Low voltage coil. Ji, bilkul, the low voltage coil. So 19, so half of 19 would be 9.5. Okay, so this will be plus 9.5 here, and here plus 19 mm. 75.5. Eh? 66 plus 9.5. 66. What is the answer? 75.5 mm. 151 mm. So I'm just skipping one line because I don't have much space over there. So this is the high voltage this is the low voltage coil outside dia ठीक है
ठीक है, दिस इज़ अ लो वोल्टेज कॉइल आउटसाइड डाया, विच मीन्स दैट इफ आई गो बैक ऑन दिस वन, दिस वॉज द लो वोल्टेज कंडक्टर, सो वेन आई विल मेक द लो वोल्टेज वाइंडिंग, सो दिस इज माई लो वोल्टेज कंडक्टर, ठीक है, सो माई लो वोल्टेज कंडक्टर ओवर हेयर, दिस हैज दिस मच डाया विच इज 19 mm ओवर हेयर थिकनेस, सो दिस 19 mm थिकनेस विल बी एडेड हेयर, विल बी एडेड हेयर, सो आई हैव नॉट टू डायमेंशन ओवर हेयर, वन डायमेंशन इज फ्रॉम दिस सेंटर टू द स्टार्ट ऑफ लो वोल्टेज, एंड आई हैव अनदर डायमेंशन फ्रॉम हेयर टिल द एंड ओवर हेयर, दिस इज द रेडियस ऑफ टू, ठीक है, सो आई हैव टू डायाज ओवर हेयर विच आर इम्पॉर्टेंट, वन डाया इज द इनसाइड डायामीटर, आई हैव द आउटसाइड डाया, नाउ दीज टू डायाज आई एम गोइंग टू टेक आफ्टरवर्ड्स, नॉट टूडे, मे बी नेक्स्ट लेक्चर, आई एम गोइंग टू टेक देयर मीन एंड देन मल्टीप्लाई इट बाय वट एवर सर्कमफ्रेंस आई गेट इट टू फाइंड आउट माई रेजिस्टेंस ऑफ माई वायर, गॉट इट, आउटसाइड डाया इनर डाया, आपका कंडक्टर इसके बीच में है, ठीक है, तो मैं एक एक्सट्रीम मिनिमम ले रहा हूँ, हाँ, इफ यू वांट टू गेट अ वेरी एक्यूरेट आंसर देन यू डू इट फॉर द फर्स्ट लेयर सेपरेटली, यू डू इट फॉर द सेकंड लेयर सेपरेटली, बट हियर आई एम गोइंग टू टेक द आउटसाइड डाया द इनर डाया दैट विल गिव मी द मीन डाया, सो दैट मीन डाया आई विल फाइंड आउट द लेंथ ऑफ वन टर्न, आई नो हाउ मेनी टर्न्स आर देयर, दिस विल बी मल्टीप्लाइड देयर एंड आई विल गेट द रेजिस्टेंस और द लेंथ ऑफ द होल वाइंडिंग, सो देन आई विल नो दैट आर इज इक्वल टू रो एल ओवर ए, रो की वैल्यू मेरे पास पहले ही होगी कॉपर की, लेंथ एल आ जाएगा, ए इज दी सर्कम क्रॉस सेक्शनल एरिया, वो हमारे पास आर आएगा, देन आई कैन यूज आई स्क्वायर आर टू फाइंड आउट कॉपर लॉसेस, ठीक है, सो दैट इज द टेबल ओवर देयर, इनफैक्ट आई विल ट्राई कि वो जरा वो लेक्चर मैं रिकॉर्ड करके दे दूँ, बिकॉज इट्स वेरी ट्रिवियल थिंग, सो वी कैन डू इट वेरी फास्टली एट दैट टाइम, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ये देख लो दिस पोर्शन, लेट मी शो इट विद दैट कलर, प्रीसेट्स कहाँ हैं इसके, है ही नहीं इसमें प्रीसेट्स, अच्छा चलो खैर, दिस वन इज द लो वोल्टेज वाइंडिंग, क्या लो वोल्टेज, हाँ तो रेक्टेंगुलर, तो क्या हुआ नहीं क्वेश्चन क्या है, हाँ हाँ वाइंडिंग तो सर्कुलर ही होगी ना, क्योंकि पीच पे नीचे कोर सर्कुलर है, ठीक है, ये टॉप व्यू है, दिस इज अ टॉप व्यू इन फ्रंट ऑफ यू, इसके अंदर यू हैव इनसाइड इट, इफ आई मेक इट समथिंग कलर, यू हैव दिस इज टू लेयर्स, सो सर्टनली दिस विल बी समथिंग लाइक दिस, एंड इनसाइड इट आई विल हैव वन कंडक्टर, सेकंड कंडक्टर, थर्ड कंडक्टर, फोर्थ कंडक्टर, लाइक दिस, ठीक है, उसको हमने सर्कुलर शेप दी है, दिस इज वन लेयर, हमारे चार कंडक्टर्स थे ना, चार थे, सो हाँ यू हैव दिस इज एज द सेकेंड लेयर, ठीक है, सो दिस इज वन टर्न ओवर देयर लाइक दैट, सो यू आर गेटिंग दिस वन ओवर हेयर, सो दिस ब्लू कलर वट एवर यू हैव यूज ओवर हेयर, दिस कलर वट एवर थ्रेशोल्ड है इसका, अगर हम 3 mm से कम जाएंगे फिर राउंड हाँ यू कैन यूज इट फॉर 100 लेस देन 100 kVA, यू कैन 100 kVA यू कैन यूज दैट वन, अच्छा जी, सो द नेक्स्ट थिंग ओवर हेयर, सो दिस इज द हाई वोल्टेज आउटसाइड डाया, नाउ द रेडियल क्लियरेंस, ओके लेट मी यूज द रेडियल क्लियरेंस फॉर लो वोल्टेज एंड हाई वोल्टेज कॉइल या गैप बिटवीन देम विच इज एल्फा विच आई हैव सिलेक्टेड एज 10 mm ओवर हेयर, so that is 10 mm, so this will be multiplied by over here as plus 10 mm, this will be 20 mm, so this will be over here as 85.5 mm, and this will be 171 mm over here, and this distance is now going to be the high voltage coil inside diameter. Now technically you may be, because the book is a little Indian author, so it's coming, I'm using the word diameter here and then I'm using the word radius over there, so it does not coincide, but I'm using the book one, so just don't worry on this one. So this is the high voltage inside dia, this is equal to this one, so there is going to be an air gap over here, and after that air gap I am going to have that air gap, I have to have the high voltage like this.
So after now this one, I am going to have the high voltage conductor. So now this over here, let me use this one. This is my high voltage conductor. No. ये oil duct है. This is the oil duct. 11 kV. If you have 11 kV, how you can keep it very close to your transformer core? You can't do it. So this is your high voltage. This is very laborious thing. Coloring of this one. I am doing a coloring of. नहीं वो हो रहा है फिल, लेकिन वो इस तरह से नहीं होता ना, वो पूरा मैंने सर्कल बनाया है. किसमें? हाँ, तो उसका फ्लक्स भी ज़्यादा होगा, उसको लिंक भी ज़्यादा कोर के साथ करना चाहिए. हाँ, टर्न्स का में दोनों वाइंडिंग्स के N1 I1 वुड बी इक्वल टू N2 I2, दोनों की सेम होगी. सो एज सच दोनों का कोई फ़र्क नहीं है. एक के NI डिफरेंट होंगे, एक के NI डिफरेंट नहीं, ऐसा नहीं है, दोनों सेम है. ठीक है. अच्छा, वन थिंग वेरी इंपॉर्टेंट विच मे बी अ क्वेश्चन सम वेयर एट सम पॉइंट, दैट हाउ यू आर एक्चुअली गोइंग टू कीप दिस ऑयल डक्ट इंटैक्ट, क्योंकि ऑयल डक्ट है, उसमें से ऑयल फ्लो करना है. नाउ यू आर गोइंग टू प्लेस ओवर हेयर स्पेसर्स एट सम इक्वी डिस्टेंस एंड नॉट कवरिंग द होल लेंथ. बाय होल लेंथ आई मीन, if the transformer winding length is something like this, I'm not going to place them whole length wise, because in that area that conductor is not going to have a contact with oil. It will be a problem. So there will be spacers in whole 360 degrees over there, and these spacers are going to be throughout the whole length at different intersections to make it mechanically rigid. Okay, whenever there is going to be a short circuit, this high voltage winding is either going to compress it or either going to take it out. ठीक है, देर इज गोइंग टू बी शॉर्ट सर्किट, ह्यूज करंट आर फ्लोइंग, किलो एम्पेयर ऑफ करंट. तो दोज आर गोइंग टू कंप्रेस इट और आई दर गोइंग टू गो आउट. सो इफ दे आर कंप्रेसिंग इट सपोजिंगली, देन दिस स्पेसर्स कैन गो स्ट्रे ओवर देयर, सो इट कैन डैमेज इट सेल्फ. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट दीज स्पेसर्स आर प्लेस्ड एट ऑल इंटरवल, सो दैट एंड वेन एवर यू ओपन अ ट्रांसफॉर्मर विच इज फॉल्टी, यू विल फाइंड आउट. वो आमतौर पर फटाओ उसका मतलब, देर हैज बीन अ explosion, you will find out that all the spacers inside, they are damaged. Unke upar force lagti hai, either they explode or either they, maybe block, wooden block it can be. Theek hai, it can be wooden block. Theek hai, so that plastic nahi, plastic kabhi nahi, never. Plastic can allow melt ho jayega, heat itni honi, heat ho jayegi. Wooden blocks, dacrylite, asbestos sheets, they can be used over there. So these spacers are always going to be there. So the this table, the last thing added over here is going to be high voltage inside coil. I will add now over here the radial, this one is the, let me extend this table and take this, okay. So I have this one as this one, and so this is the radial build of high voltage coil. We already know that. Kitni hai ji? 33 mm? 33 mm. So this is, 66. Please do practice of this. You can see I am also doing it and I can do this mistake even. So you will do practice, then you will understand it, that where you have to write down double or single or whatever value. So now the last thing is the high voltage coil outside diameter, and this will be plus added over here, plus added 0.5 millimeter, and this one is 237. 237 millimeter. So one thing I have missed still over there. Now this is very important. Last thing. Gap. Gap between the high voltage limb between phases. Now what I mean by this, I mean by, let me take this diagram out actually, this is not going to be easy.
So when I'm going to have a transformer made, and I have this transformer over here like this, over here like this. So this is my transformer over here. Now, I am just showing you the high voltage winding over here. So when it will be high voltage winding, it will be, and it will be extending up till this point, and this will be extending up till this point, and this will be connected over here. This is the outside one. Ye thodi zyada ban gayi hai, but I can extend this one over here. This is 1, 2, 3 three blocks. So this is 1, 2, 3, so approximately this one. So now the second phase, which is on the second limb, this is going to have, let me use another color for this one. So this will be taking somewhere this much distance over here. It will be exact replica. Why? Because all phases are symmetrical to each other. Now this distance between these two, this is the gap between high voltage limb phases over there. And this gap has to be a little larger than this oil duct which you have kept over there. This oil duct was between low voltage and high voltage. It was cooling two winding. They have used over there in your book, they have used this value equal to either 13 mm or 15 mm. But it will be a little larger than whatever you have kept there. Because here, this high voltage winding and this high voltage winding, they both ionization bhi ho sakti hai. So you are going to keep this gap between it. So this will be over here. Now this gap between high voltage limb between phases is just going to be added on one side. रेडियस भी नहीं है क्योंकि एक तरफ है, एक तरफ है, ये इधर ध्यान रखना इस चीज़ को. सो दिस इज ओवर देयर एट 13 mm. सो द फाइनल कोर लिम्ब सेंटर, फाइनल कोर लिम्ब सेंटर, गिव मी द आंसर ओवर हियर जी, 250 mm, एग्जैक्टली 250. सो व्हाट इज दिस 250 mm? दिस 250 mm ऑन दिस डायग्राम इज फ्रॉम दिस पॉइंट to this point, this distance over here, core limb center, and this is the same distance from this point to this point, which we called it as D. ठीक है? So अभी तक हमने length of transformer बता दी थी, लेकिन अब हमारे पास D भी आ गया. So now you have the D also over there with you. So this is also the same D or the core limb center. This one over there, so you have this one as 250 mm over here with you. Any questions with this ji? पहले की है, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा. लेकिन हमारे लिए इंसुलेशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है, इंसुलेशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है. 11 kV कहाँ, 11,000 वोल्ट कहाँ, 400 वोल्ट, हेल ऑफ अ डिफरेंस. So you have a lot of ionization, बहुत ज़्यादा. हाँ, yes, if you have something better materials for insulation, then certainly you can go. और हाँ, yes, 11 kV side अंदर होगी if you are going for a power transformer. Power transformer कैसे काम करेगा, 13.8 kV in the inside, that will be stepped up to 33 kV or 66 kV. उसकी HV बाहर आएगी, उसकी लो वोल्टेज अंदर होगी, वहाँ पे मटेरियल है, फिर उसकी कॉस्ट डिफरेंट है. यहाँ पे आप सिंपल एस्बेस्टॉस पेपर, इम्प्रेगनेटेड पेपर, ऑयल पेपर यूज कर रहे हो. हाँ, यहाँ पे आपने स्टेप डाउन करना है, वहाँ पे आपने स्टेप अप करना है. सर, जो आपने गैप बिटवीन हाई वोल्टेज लिम और फेजेस के उसपे डाले हैं नीचे एंड वाला जो पॉइंट, हाँ ये वाला, दिस वन. सर, ये रेडियस में एक सेट के ऊपर हम ऐड करके उसको डबल मल्टीप्लाई नहीं करवा सकते? नहीं, वो आप, हमने ये गैप 13 mm रखा है जी. तो ये गैप 13 mm है, जब मैं कोर लिम सेंटर निकाल रहा हूँ यहाँ से यहाँ तक, तो ये हाफ इधर है, हाफ इधर है, चीज़ वही है, चीज़ वही है, बस उसको लिखा इस तरह से, क्योंकि ये बेसिकली ये डिस्टेंस है, हमने इसको नाम दिया है गैप बिटवीन हाई वोल्टेज लिम बिटवीन फेजेस. तो ये उसका डिस्टेंस है, आप उसको हाफ भी कर सकते हो, इट्स टोटली अप टू, टोटली अप टू यू. ठीक है, लेकिन वो सिर्फ बताने का तरीका है कि इट्स बिटवीन द टू डिफरेंट फेजेस, सो दैट्स व्हाई यू हैव समथिंग लाइक दिस.
अच्छा जी, नाउ ओवर हेयर यू हैव टू हैव अनदर वन. आई हैव टू ऐड दिस वन ओवर हेयर. वी हैव ओवर हेयर दिस इज कम ऑन. वेयर इज दी नहीं नहीं छोड़ो, मैं कर रहा हूँ उसको. ओके, दिस इज अ टेबल. You have to tell everything over there. This is actually the first main table in which you are actually going to tell what are the core parameters. Ye kya thi hamara core diameter? 126 mm. Then I have the window height. Last lectures mein nikala tha humne. Lecture number 5 mein tha. Yes, idhar hi tha. Yes, this was there. 458. So 458 mm is the core window height. Limb center, we just found it out. Core limb center, abhi nikala tha humne. Kitna hai? 250 mm. So this is 250 mm. Kya kya? Sorry? Achha, theek. So core limb center is the 250 mm. Grade of the core, 27. Here 27 suggests that your size of your core is 0.27 mm thickness sheet. एक शीट की थिकनेस है 27.27 mm. यू कैन कन्वर्ट इट इनटू व्हाटएवर यूनिट. M4 इज़ द ग्रेड ऑफ दैट मटेरियल. इट कैन बी M5, M4, दे आर डिफरेंट मटेरियल्स अवेलेबल टू यू. ग्रॉस कोर एरिया, अगेन यू विल हैव टू टेक दिस वैल्यू फ्रॉम कहाँ था जी? नहीं, इट वॉज इन लेक्चर नंबर 7. दिस इज ए जी, नहीं किधर, हाँ 117. सर यहीं पर मेरा क्वेश्चन भी है. बोलो सर. ये देखिए जो एजी क्रॉस कोर एरिया है और इसने आगे फैक्टर हमें दे दिया इसका पाई डी स्क्वायर बाय 4 के साथ 0.9375 का जो फिल फैक्टर है हमारे पास. सर जो ये हमारे पास जो ये इंद्रजीत दासगुप्ता की बुक है ये फिल फैक्टर दे देती है क्रॉस एरिया के साथ. और जो आर के अग्रवाल है वो जो हमें इसका फैक्टर प्रोवाइड, एक तो पहली बात है वहाँ वो फैक्टर्स किसी में प्रोवाइड नहीं है. दिस फैक्टर्स विल बी प्रोवाइडेड टू यू इन योर फार्मूला शीट, डोंट वरी ऑन दैट. नहीं नहीं, वी विल गो विद द फिल फैक्टर. हाँ वो अलग है, वो AI है. यू विल गो विद द फिल फैक्टर, द इंद्रजीत दास गुप्ता, बिकॉज दिस इज द मेन लुक बॉक्स. AG के साथ बिल्कुल ऐसे ही है. क्योंकि सर योग की जो डेप्थ होती है वो वहाँ से आती है स्टैम्पिंग की लार्जेस्ट फिल्ड से. समझा नहीं अगेन. योग की जो डेप्थ होती है वो स्टैम्पिंग की लार्जेस्ट फिल्ड से आती है. सर हमें उसके लिए भी आपको कोफिशिएंट देना पड़ेगा कि डी और वो ए पैरामीटर कैसे रिलेटेड है, क्योंकि एग्जाम्स में तो पूरे एंगल्स तो कैलकुलेट नहीं करने बैठे. हाँ वो आपको ऑफकोर्स वहाँ पर वो वैल्यू पता होगी, वो वैल्यू बताई जाएगी, या आप अज्यूम कर सकते हो. सर वो अज्यूम करना ज़्यादा बेहतर है. ठीक है, 11712.49 number of steps, 9 steps, core step width. Now here you have to write down all the values. I'm not writing them down, you can do it yourself. You have to write down all these values over here, which are these ones, 120 to 40 mm. Okay, core step width over there, and you have to write down the core stacks also. All of these, like misal ke taur par aapki values kya thi, lecture number 7, 120 se leke 140 tak tha. So 120 mm slash 110 mm slash whatever you have volume. Kaun si? Sorry, this is mm square. वो ठीक है उस पर. ठीक है, सो टोटल कोर स्टैक यू हैव टू ऑल्सो टेल ओवर देयर विच यू हैव टेकन अप फ्रॉम हेयर. सो वट इज यू हैव द कोर स्टैक ओवर देयर, एडेड ऑल दीज टूगेदर ओवर देयर. सो दिस इज गिविंग यू, सो दिस टेबल इज गोइंग टू गिव यू ऑल दिस डाटा ओवर देयर. एंड नाउ बेस्ड ऑन दिस टेबल, एज आई टोल्ड यू इन योर लास्ट लेक्चर, दैट आई एम गोइंग टू गो विद दिस 2A and I asked you, or 2B, whatever they are. And the reason I asked you that why they are off-center, this one and this one. Practically, they should have been something like this over here until and like this, and they should have been until here and like this over here. Why they are off-center? Think on it. Maybe you open rakha hua is question ko. It's actually a more like a mechanical stability answer. Hint de diya maine. आप खुद सोच लो हाउ दिस इज गोइंग टू बी. नाउ यूजिंग वन ऑफ दीज कोर्स ओवर हेयर, यू हैव द विंडो हाइट, यू हैव द कोर लिम सेंटर ओवर देयर.
The next thing over there, you have to do the weight calculation of the core. Now, shape A. You have the shape A over here. What is this shape A? This is length L. This is going to be equal to what value? Socho zara. ये बड़े ध्यान से देखो. ऑल ऑफ दीज शेप इज, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट, आई एम टॉकिंग अबाउट ओवर हेयर एज दिस इज शेप ए. एंड वेयर आर शेप ए? शेप ए इज यूज्ड हेयर एंड हेयर, एंड दे आर गोइंग टू बी मेड अप ऑफ स्टेप्स. दे आर 9 स्टेप्स. आपने हर स्टेप के लिए, यानी कहने का मकसद ये है कि यू हैव दिस स्टेप ओवर देयर, द नेक्स्ट स्टेप विल बी लिटल स्मॉलर. The next step will be even more smaller. Got? And you will continuously decrease it down for the 9 steps. Okay? For the 9 step. Now, question over here is it, if I go back on this one, what is this length equal to where I have put this orange color marker? Okay, window height. This is window height over here. This is window height over there. And what about this length over here? This one plus this one. Now, over here, if you see over here, length of the lamination is represented by L and the width of W. Length can be calculated as window height plus 2W. What was W? W was coming on from over here. Okay. So you have over here W, window height plus 2W. This is going to be L. And if you are going to calculate the weight of it, now see this very carefully. Weight of each step can be calculated as L minus W multiplied by W multiplied by SS. What was SS? SS was core stack over there. CS वो ऐसी का यहाँ पे उसको उन्होंने स्टेप स्टैक लिखा हुआ है ना इसमें. हाँ, स्टेप स्टैक. उसने बुक वाले ने स्टेप स्टैक लिखा था तो मैंने उसी के हिसाब से उसको रखा है. दिस इज स्टेप स्टैक. दिस इज W. दिस इज SS. सो व्हेन यू हैव दिस ओवर हेयर, अब ये किस तरह से हो रहा है? यू हैव L माइनस W मल्टीप्लाइड बाई W मल्टीप्लाइड बाई SS मल्टीप्लाइड बाई 7.65 मल्टीप्लाइड बाई स्टैकिंग फैक्टर मल्टीप्लाइड बाई 10 रेज टू पावर माइनस 6 किलोग्राम. नाउ ओवर हेयर LW, what will be LW? L is this one, W is this one. L ye hai, W ye hai. Ye W hai na? So L plus W, rectangle. Rectangle, area. Abhi area nikal raha hu main. Theek hai? L multiplied by W, I get this area over here, this area. Theek hai? But this is not included, this area. This is not included. I have to subtract it. These are triangles over here. And to subtract these two triangles, this is W. This is also W. So I am subtracting over here minus W square. W square kya? Ek triangle ka area kya hota hai? Half multiplied by the W square. Half multiplied by W multiplied by W. Because this is the height, this is the base. So W square by 2 is the area of one triangle. Two triangles, that will be W square. So LW minus W square. Ye kya ban gaya? Us step ka area hai. Step ka area hai. Ab wo step kitna mota hai, how much thickness it has, that is dependent on your this one. That is K1 or SS inverse. Because K1 maine book le raha tha, maine usko SS kaha hua. So SS है. तो आपके पास एक एरिया आया, लेंथ मल्टीप्लाइड बाय W माइनस W स्क्वायर वट एवर, देन मल्टीप्लाइड बाय दिस K1, K2, K3 और SS1, SS2, SS3. ठीक है. सो इफ आई गो बैक ओवर देयर, दिस विल बी मल्टीप्लाइड बाय SS, दिस कन्वर्ट्स इट इनटू वॉल्यूम. वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय दिस इज द डेंसिटी ऑफ योर स्टील, 7.65 इंटू 10 रेज टू पावर. दिस डेंसिटी इज 7.65 ग्राम्स पर क्यूबिक सेंटीमीटर. ठीक है. देन मल्टीप्लाइड बाय स्टैक फैक्टर, बिकॉज स्टैक फैक्टर आएगा उसके अंदर आपका, मल्टीप्लाइड बाय 10 टू पावर माइनस 6, दैट इज द कन्वर्जन ऑफ 7.65 टू पावर
whatever factor. So all of this Ks multiplied by 10 raised to power minus 6 is going to be your kilograms of shape A. Now one thing, multiply all of this by 2 to find out the total A weight of shape A. Why? Because you are having one here, one here. Do shape A's hain. So now see this table. किनका? हाँ हाँ वो कम होगा. नहीं आप ये एक सेकंड लग इस पे आ जाओ. यहाँ आपके पास है ये चीज़, कम हो रही है कि नहीं हो रही है? W कम हो रहा है कि नहीं हो रहा? एवरी टाइम यू आर हैविंग इट, दिस इज SS, दिस डिस्टेंस, आई डोंट वांट टू डिस्टर्ब दिस डायग्राम, दिस इज क्या है ये, व्हाट इज दिस डिस्टेंस? ये W है. तो ये W और दिस W, ये W1 है, ये W2 है. छोटा हुआ कि नहीं हुआ? छोटा हुआ ना. सो सिमिलरली दिस विल बी W3, दिस विल बी W4, दिस विल बी W5, 6, 7 एंड 8 अप टू 9. सो एवरी टाइम यू आर गोइंग टू हैव इट, यू आर गोइंग टू हैव अ डिफरेंट L, डिफरेंट W ओवर हेयर. लेंथ निकालने के लिए लेंथ इज गोइंग टू बी इक्वल टू विंडो हाइट प्लस 2W. सो नाउ फॉर द फर्स्ट टेबल, फर्स्ट स्टेप ओवर देयर, ये यार यहाँ पे तो थोड़ा सा मसला है. स्टेप विड्थ, फर्स्ट स्टेप, गोइंग ऑन लेक्चर नंबर 7, आई हैड स्टेप विड्थ इक्वल टू 120 mm. सो दिस ओवर हेयर विल बी हैविंग अ 120 mm विड्थ ओवर देयर. लेंथ इज गोइंग टू बी विंडो हाइट प्लस 2W. हमें पता है विंडो हाइट क्या थी, अभी हमने निकाली है ऊपर. आपको समझ आया कि ये वैल्यूज यहाँ पे मैंने क्यों लिखवाई हैं? 458 mm आई हैव टू यूज ओवर हेयर. विंडो हाइट इज 458 mm जी, प्लस 458 प्लस 2 इंटू 120. स्टेप स्टैक, और सॉरी 698 mm. स्टेप स्टैक, गोइंग बैक ऑन द टेबल, दैट्स वाई यू कैन सी वाई द डाटा इज रिक्वायर्ड ओवर देयर. इसलिए टेबुलर फॉर्म में करना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो दिस इज 38.419. सो दिस इज 38.419 mm. जी नाउ यूज दिस फार्मूला, एल डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू स्क्वेयर. ये पीसेस पे मैं भी बाद में आता हूँ. फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड आउट द वेट. एल डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू स्क्वेयर मल्टीप्लाइड बाई SS मल्टीप्लाइड बाई 7.65. 2-3 स्टूडेंट्स डू इट सो दैट एनी वन डज एन एरर वी नो. वो हमारा क्या था शुरू में, क्या चीज़ याद है हमने क्या रखा था सेकंड फैक्टर? नाउ भाई ऐसे ही है, मैंने इसीलिए आप लोगों को शुरू दिन से बोल रहा हूँ कि कहाँ है जी लेक्चर नंबर 5 के बाद लेक्चर नंबर 4. हाँ जी यहाँ था हमारा बिल्कुल स्टैकिंग, नहीं नहीं स्टैकिंग फैक्टर था लेक्चर नंबर 6 या 7 में. जी जी 6 या नहीं नहीं 7 में था, ये यहाँ था जहाँ हमने ये निकाला था, हमने ये रखा हुआ 9.5. एंड वेन एवर यू आर कंप्यूटिंग एनी टेबल, वन थिंग वेरी इंपॉर्टेंट, इवन फॉर योर एग्जाम यू आर कंप्यूटिंग अ टेबल, प्लीज राइट डाउन योर वैल्यूज अबव द टेबल विच यू आर यूजिंग. पेज पलट पलट के पीछे जाओगे, यू आर गोइंग टू डू सम एरर. इस चीज़ का बहुत ध्यान से आप कहोगे अच्छा मेरे पास याद होगी जबानी, लेकिन ऑन द कैलकुलेटर यू विल डू अ मिस्टेक. 19.366. अच्छा नाउ ओवर हेयर यू हैव कैलकुलेटेड दिस वेट ओवर हेयर फॉर द होल वन. नंबर ऑफ पीसेज आर वेरी इंपॉर्टेंट. हाउ यू आर गोइंग टू फाइंड आउट द नंबर ऑफ पीसेज, गो बैक ऑन लेक्चर नंबर 7, वी हैड दिस वन ओवर हेयर. नाउ यू आर गोइंग टू हैव लेमिनेशंस ओवर हेयर इन दिस वन. दिस इज 1 लेमिनेशन, 2 लेमिनेशन, 3 लेमिनेशन, 4 and 5. आई हैव जस्ट टोल्ड यू दैट योर लेमिनेशन इज 0.27 mm. So you have K1 already or SS1 already with you. SS1 divided by 0.27. SS, आपके पास अभी हम वापस टेबल पे चले जाते हैं.
एस एस इज 38.49। क्या है, क्या चीज, सॉरी, अरे बाबा उसकी क्या जरूरत है उसकी। अरे के की वैल्यू, एस एस की वैल्यू मेरे पास मौजूद है यहाँ पे, स्टेप स्टैक देखना है हमने, क्या हो गया, स्टेप स्टैक देखना है आपने, क्या हो गया, डिवाइडेड बाय 0.27, 142.29। नाउ 142.29 पीसेस यू हैव टू राउंड इट आउट। नाउ वन प्रॉब्लम ओवर हियर, यू हैव 142 पीसेस, यू विल मेक इट 143 पीसेस। दीज पीसेस आर गोइंग टू गो ऑन ओनली वन साइड ऑफ इट ओवर देयर। So now this table is still not having that of second shape. So one thing you are going to do, when you are going to calculate the step stack and the number of pieces, you are going to multiply it by 2. So stack was 38.419. 76.838 mm. Number of pieces now becomes equal to 143 was 1. So 2 multiplied by 143, you can do it over there. It has to be a multiple of 2, an integer value, so that half and half on both sides. ये center वाला नहीं है, क्या हो गया, अभी हम ये shape और इस shape की बात कर रहे हैं, अभी shape A आ रहा है सिर्फ under consideration, ठीक है। Do it for the rest of the 8 steps now. अभी मेरे सामने करो, गिव मी द आंसर, ड्रॉ दिस टेबल एंड डू इट। आप पहले एक दफा टेबल बना लो, देन आई विल शिफ्ट ऑन टू लेक्चर नंबर 7 एंड शो यू ऑल द स्टेप स्टैक एंड ऑल दैट वैल्यूज। फार्मूला आपके सामने है, डू इट ऑन योर। अच्छा मैं इसको बोल, मैं वो कर देता हूँ, ये एक दफा इसको लिख लो, एक दफा टेबल बना लो, देन आई विल शिफ्ट ऑन टू लेक्चर नंबर 7। And kindly do read the note over there. This is in the below. And you have to tell me why this is so. अभी तक हमने बात की थी कि 2 multiplied by 143. लेकिन नीचे एक और statement लिखी हुई है. Read it out and understand what is meant by that. Divisible by 4. Why? Because if I go back on your lecture number 7 and I go back over there. Supposingly you are doing it for step number 2. Step number 2 कहाँ है आपका? Step number 2 is this one and this one. आपने जो एस एस टू निकाला हुआ है उसमें ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस शामिल है। सो व्हेन यू फाउंड आउट 143, 143 के आधे इधर आएंगे, आधे इधर आएंगे। नाउ 143 इज नॉट डिविजिबल बाय 2, सो यू विल हैव टू मेक इट 144, सो दैट 72 विल बी इन दिस स्टेप ओवर हियर एंड 72 विल बी ऑन दिस स्टेप। सो दैट्स व्हाई इन दिस टेबल देयर इज रिटन डिविजिबल बाय 4। सो नाउ ओवर हियर इंस्टेड ऑफ 143 you will make it either 142 or 144, because it was 142.69 some value. So either you can go with 142. Now this is totally your care how you want to go with it. Arre bit, 4 isliye ke if you are in step this one, you have here step and here step. To aapke paas yahan pe aur yahan pe, to do idhar do idhar, that's why 4. I'm again repeating, it is divisible by 4 because this step has to be divisible by 4, because when you are going to have this one, two here, one on this side, one on the other side of your here and here, and then on the other side of the shape here, two more. दो इधर से। हाँ, first वाले पे applicable है। हाँ, वो उसमें वो आप भर सकते हो। इसलिए मैंने यहाँ पे आपको इस केस में 143 रखने की इजाज़त दी है, because 143 are only going in first step. So there is no need of any extra increase in over there. नहीं समझ आई? नहीं, देखो आप मेरी बात नहीं समझ रहे हो। देखो ये आपका कोर है, ये एक लिम्ब है, इस तरह की तीन लिम्ब हैं, छः पे सिर्फ साइड वाली इस लिम्ब पे और एक इस लिम्ब पे आ रहा है। अब इसके अंदर जितने स्टेप्स हैं आपके, ये स्टेप्स एक इस तरफ है, एक इस तरफ है। जब स्टार्ट करते हो, एक स्टेप वन कॉमन है, ठीक है, उसके बाद टू इधर आता है, टू इधर भी आता है, थ्री इधर आता है, थ्री इधर भी आता है। तो जितनी लेमिनेशन आप इधर टू में लगाओगे, इतनी इधर भी लगाओगे,
सर्कल बनाना है ना आपने, तो इसलिए यहाँ पे जितनी लगा रहे यहाँ लगा रहे और अगले लिम पे भी उतनी उतनी लगाओगे, इक्वल बनाना है ना आपने, तीनों एरिया सेम रखने हैं आपने। तो हमारे पास हम शेप ए को कैलकुलेट कर रहे हैं, शेप ए कहाँ है मेरे पास, शेप ए मेरे पास सिर्फ यहाँ पे है, हेयर एंड हेयर, तो इसलिए मैं यहाँ पे इसको डिविजिबल बाय फोर करूँगा ताकि मेरे पास नंबर ऑफ स्टेप्स हेयर एंड हेयर सेम हो और दूसरे लिम पे भी सेम हो। आप कहना ये चाह रहे हो, मैंने आपसे ये कहा ये 2/143 ये फर्स्ट स्टेप है, लेकिन अगर फर्ज करो दिस वॉज सेकेंड स्टेप, अब 2 × 143 कितनी वैल्यू बनती है 286, कैन 286 डिवाइड बाय 4, देखो 286 में से 143 फर्स्ट लिम पे लगने हैं, 143 इधर लगने, ठीक है ऐसा ही है ना, 2 143 इधर 143 इधर। अब उस वन व्हाट आई मीन बाय इफ आई गो बैक ओवर देयर, 143 आपके यहाँ लगने, 143 यहाँ लगने, समझ आई यहाँ तक। इफ आई गो बैक ऑन लेक्चर नंबर 7 नाउ, अब किसी एक लिम्प पे लगने हैं, 143 में से आधे इधर आएंगे आधे इधर आएंगे, 143 का आधा नहीं हो सकता। हाँ स्टेप वन के लिए दिस रूल इज नॉट एप्लीकेबल बिकॉज वो एक पूरा स्टेप है, इसलिए मैंने 143 रहने दिया उसको, लेकिन सेकंड स्टेप के लिए इट हैज टू बी डिविजिबल बाय 4, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि एक स्टेप वहां पे एलिमिनेशन ज्यादा हो यहाँ इधर कम, वो फिर थिकनेस का वेरिएशन आएगा। हाँ 4 होना चाहिए बिल्कुल। हाँ 170.62 पीसेस। अब वन थिंग, आप अगर इसको 170 करोगे ठीक है एंड देन यू विल डबल इट, अभी डबल करने के ये डबल करने के बाद, अब ये 170 डिवाइड बाय 4 नहीं है तो आप इसको 172 करना पड़ेगा आपको, उससे क्या होगा आपका एरिया बढ़ेगा बी कम होगा, तो इसलिए इन ऑल दीज 9 स्टेप्स किसी एक जगह पे गो ऑन द लोअर साइड, किसी जगह पे गो ऑन द हायर साइड ताकि वो मैनिपुलेट हो सके उधर। हाँ पार्शली कहीं कम कर रहे हो कहीं ज़्यादा कर रहे हो, तो यहाँ पे वन आपका जो आ रहा था वो अगर 6 तक था आप उसको 1 तक ले जाओ, अगर वो 0.2 0.3 है तो उसको कम कर दो ताकि आपकी एरिया ज़्यादा ना बढ़े, क्योंकि एरिया ज़्यादा बढ़ेगा बी कम होता जाएगा। अभी भी हम ऑलरेडी इफ़ यू रिमेंबर योर लेक्चर नंबर 7 जो हमारे पास डी हमने 126 एनएम रखा था उसके कॉरेस्पॉन्डिंगली हमारे पास जो बी आया 1.58 टेस्ला है, हमें कहा गया था 1.6 टेस्ला, अब हम और एरिया बढ़ा देंगे क्योंकि अब हम नंबर ऑफ लेमिनेशन निकाल रहे हैं तो हमारा और प्रॉब्लम होगा, और 0.27 mm includes the वार्निश थिकनेस included। हाँ फोर ना करो, फोर नहीं करना, टू करना है, गलत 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 गलत, नो नो नो, यहाँ पे आपने इस डायग्राम के अंदर स्टेप स्टैक किसको निकाला था, स्टेप स्टैक ये डिस्टेंस प्लस ये डिस्टेंस था और थर्ड के लिए ये डिस्टेंस प्लस ये डिस्टेंस था, तो ये इसको ऐसे ही रहने दो, वो डबल करो पीसेस को वहाँ वहाँ डबल करो उसको, ठीक है ठीक है। टेल मी द वैल्यूज जी प्लीज, 20.918 ये ज़्यादा कैसे हो गया, अच्छा हाँ 19 को सॉरी यस वो हाँ ठीक है वो मैं वही मैं क्यों, ये कितना है सॉरी 19.36 हाँ इसको मल्टीप्लाइड बाय 2 ये फाइनल है इसका 20.918 किलो 30.732 किलोग्राम्स जी। थ्री थर्ड स्टेप फोर्थ स्टेप किसकी, हाँ हाँ वो मैं कोर की डायमेंशंस दिखा रहा हूँ, ये लिख लो एक दफ़ा, ये एक सेकंड मैं टेबल दे देता हूँ आपको, ये टेबल लिख लो प्लीज़, नेक्स्ट टाइम व्हेन यू आर कमिंग इन द क्लास प्लीज़ ब्रिंग योर प्रीवियस डिज़ाइन विद यू, आप कागज़ एक पकड़ के उसी पे शुरू हो जाते हो, इट्स नॉट बेनिफिशियल, ये तो मेरे पास बाई चांस आई पैड है तो मैं इस पर आपको डाटा पीछे का दिखा रहा हूँ, अदरवाइज इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डिज़ाइन अ डाटा। सर
मुझे एक बात अभी तक समझ नहीं आ रही कि जो यहाँ पर हमने जो इसकी स्टैक निकाली हुई है सर, ये तो ऑलरेडी मतलब वो है उसके लिए, पूरी के लिए हमने निकाली हुई है, हमने इसको डिविजिबल बाय टू या किया ही नहीं था उसके ऊपर जिस तरह पर काम। अरे भाई तो नहीं किया था ना, यही मैं कह रहा हूँ, ये हमारा डिस्टेंस है पूरे उसका, हाँ तो हम फिर नीचे उसको दोबारा जाकर मल्टीप्लाई बाय टू क्यों करेंगे, क्योंकि वो दूसरे के लिए वो ना करो उसको उस तरह। पहले स्टेप के लिए जरूरी नहीं है फोर डिविजिबल वाला, दोबारा गेम वो क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बिकॉज आपके पास ये दो शेप्स हैं इसलिए। थर्ड के सेकंड के नहीं बताया आपने मुझे, 172 ये टोटल पीसेस हैं डिवाइड बाय 4, ठीक है। और थर्ड के 112 और किलोग्राम्स कितने हैं? इसीलिए ये डाटा 110 120 110 100, दिस इज 110, दिस इज 100, दिस इज 90 80, आई गेस 70, लाइन से जा रहे थे नीचे 40 तक लाइन सही है, 60 50 40 और लेंथ 12.332 kg, ओए सॉरी 12.332 kg जी, रिकन्फर्म प्लीज़ एवरीवन, कन्फर्म दिस वन बिकॉज दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, 12.332 kg जी। अगेन नेक्स्ट के कितने हैं? 83 तो हो ही नहीं सकते ना, 4 से डिविजिबल होने चाहिए, 84। तो ठीक है 84 हो गया ना, 83 से 84 हो गया वो ऑटोमेटिकली। गिव मी द वेट, ये डायमेंशंस प्लीज निकाल लीजिएगा खुद ही, ये तो आपको खैर निकलेगी फ्रॉम दिस फार्मूला, दैट इज विंडो हाइट प्लस 2W। जी गिव मी द वेट, आई एम मोर इंटरेस्टेड इन द वेट एक्चुअली द लास्ट कॉलम, बिकॉज उससे मुझे वेट मिलेगा। बगैर डाटा के प्लीज डोंट कम इन द क्लास, इनफैक्ट आज मैंने ये असाइनमेंट दे देनी है पूरी पकड़ के, अगली दफ़ा आपने करके लाना है, ये बहुत मुश्किल है मेरे लिए। नहीं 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 अभी तक, ये पहला क्विज 5th week में हो रहा है, ये देख लो अभी। जी 84 पीसेस के साथ कितने हैं? एंड मीनवाइल वेल दिस इज बीइंग डन, वेयर इज शेप बी, शेप बी ऐड ही नहीं हुई, तो चलो मैं करता हूँ अभी। विंडो हाइट प्लस 2W, ये देखो यहाँ पे टेबल में थी, विंडो हाइट प्लस 2W। अब ये एक्चुअली में वही है ना, जो आपका आर के अग्रवाल है वो विंडो हाइट को HW लेता है, इसने यहाँ पे विंडो स्लैश H को इस तरह लिया होगा, डिफरेंट। हाँ सो यू हैव दिस वन एंड दिस वन इज गोइंग टू बी विंडो हाइट, this one is going to be L and this one is going to be I guess window height, yes this distance no yoke nahi, this is going to be W by 2, this one is going to be W by 2, so L is equal to window height plus W, this is your one formula and the 8.260, ye kya hai 8.260 360 260
2630 kilograms. जी, फिफ्थ स्टेप एंड द वेट ऑफ द कोर, इफ यू सी वेरी क्लोजली दिस शेडेड रीजन एंड दिस शेडेड रीजन, दिस विल बी इक्वल टू एल माइनस हाफ डब्ल्यू मल्टीप्लाइड बाई डब्ल्यू मल्टीप्लाइड बाई के एस, नॉट एक्चुअली के एस, दिस विल बी मल्टीप्लाइड बाई एस एस मल्टीप्लाइड बाई 7.65 मल्टीप्लाइड बाई के एस मल्टीप्लाइड बाई 7.1 सेकेंड बेटा, 1 सेकेंड, 10^-6 किलोग्राम. ये जी टेबल, इसके स्नैपशॉट ही ले लो भाई, ये क्या हो गया है, स्नैपशॉट ही ले लो इसकी, ताकि वैल्यू तो हो आपके पास. किसका किलोग्राम? नहीं, पीसेस, हाँ पीसेस हो सकता है. 68 किलोग्राम्स, ओ सॉरी पीसेस, सॉरी. You see, if this coding is done in MATLAB or Excel sheet, this is just a click. Yes, yes. Again, now you can see, if you're doing it by hand, how laborious this is. But you should know the steps. Har cheez computer ne kar di, toh aapko pata nahi chalega ki ye 4Q tha, ye 2Q tha. You are getting an idea, if you're doing it by hand, you have an idea ki ye 4Q hai. First step ke liye sirf. नहीं, ये जब नहीं आएगा, मैं आप सब लोगों को अलग अलग एक वैल्यूज दूंगा, उस पर आपने डिजाइन करना है. अगर ना आया तो फिर वो गाड़ी खत्म है. और कोर लॉसेस अगले लेक्चर के अंदर पता चल जाएगा, कोर लॉसेस दे आर ऑन टारगेट. क्यों? आई विल हैव वेट ओवर हेयर जस्ट नाउ 5.7323 किलोग्राम. जी अगले पांच हुए, 52 आगे बता दो मुझे जरा, आगे 34 36 और 32. हाँ ऑफ कोर्स आगे पीछे करके हैं सारे. ओके जी, मीन वाइल व्हेन दिस इज बीइंग कैलकुलेटेड, शेप बी ओवर हेयर. नाउ द शेप बी विच यू हैव सीन ओवर हेयर वॉज अ स्लाइटली ऑफ सेंटर्ड, ठीक है, बट वेन यू आर ऑफ सेंटरिंग इट ओवर हेयर लाइक दिस, लाइक ओवर हेयर, द एरिया रिमेन्स द सेम इवन इफ यू मेक इट कंप्लीटली रेगुलर शेप. नाउ ओवर हेयर दिस हाइट हैज टू बी विंडो हाइट एवरी टाइम, देन दिस हाइट, दिस इज गोइंग टू बी हाफ ऑफ द विड्थ. वाई? बिकॉज दिस होल इज गोइंग टू बी डब्ल्यू, ऐसा ही है. So this is going to go half over here. So this distance over here is going to be W by 2. This distance over here is also going to be W by 2. So if I go back on your shape B, which I have drawn over there, this distance is W by 2. This distance is W by 2. Your length is equal to window height plus W. And for the weight, LW, what is LW? L is this length multiplied by this value is W. So you have to subtract now which area? This area has to be subtracted, this one, and this one, and this one, and this one, over here. So that area is half W square. Why half W square? Because this is W by 2, this is also W by 2. Okay? So this is one triangle, two triangle, third triangle, fourth triangle. So this is equal to half W square. Okay? So you are having four triangles over there. So this is half W square, multiplying it by step stack. Same thing, just like you did for shape A, multiplied by 7.65, multiplied by KS, in your case 0.95, multiplied by 10^-6 kilograms. This is shape B. So you will get another table like this, and this will give you over here. Here this time, it will not be divisible by 4, this time it will be only divisible by 2, because this is just shape B. It will only be having on one side and on the other side. Ji, answers batao mujhe iske. 3.9780 9870. जी नेक्स्ट प्लीज, एक बंदा ही कर रहा है बाकी सब, बस हमजा भी फारिग बैठा है. क्लास में डाटा के बगैर फायदा ही कोई नहीं है मेरे पास.
कैलकुलेटर कितने के पास है? 1, 2, 3 मैं नहीं कर रहे सर, मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ भाई। असाइनमेंट ही आएगी, मैंने एक लेक्चर में हर एक से पूछ रहा हूँ अभी। शेप ए, शेप बी, शेप सी, तीनों की आपने कैलकुलेशंस करके नेक्स्ट लेक्चर में लेके आना है। वेरीफाई ऑल दिस वंस। सर वेडनेसडे को लेक्चर है। हाँ हाँ, वेडनेसडे को ये लाना है। सर मंडे करते हैं नेक्स्ट। सर नहीं नहीं नहीं, ये कितनी कैलकुलेशन, आधा घंटा लगेगा। नहीं नहीं नहीं, मंडे मैंने एक्स्ट्रा लेक्चर एक अपलोड करना है। वी आर स्टिल लेक्चर लेट बाय वन लेक्चर, सो इट हैज़ टू गो ऑन। हाँ, मिड टर्म के बात कर लेंगे। ट्रांसफॉर्मर ख़त्म करना है कि नहीं करना है इसको? अब वो प्लीज़ डिज़ाइन मुझे कोशिश करो, जिन लोगों ने कर लिया है वो प्लीज़ मुझे ये हमज़ा के थ्रू मुझे भेज दें PDF फाइल, सो आई कैन रिव्यू देम बिफोर आई कैन एक्चुअली इवन स्टार्ट ओवर देयर। हाँ, लैब लैब। हाँ जी, ये प्लीज़ 3 बताओ डायमेंशंस, देन आई कैन मूव ऑन टूवर्ड्स दी 2.7362 किलोग्राम्स। नेक्स्ट टू लास्ट टू एंड हाँ वो मैं उसी के लिए। एंड फॉर शेप सी, आई एम जस्ट डूइंग इट फॉर ओवर हेयर फॉर शेप सी। शेप सी एज यू हैव सीन ओवर हेयर इज लुकिंग समथिंग लाइक दिस ओवर हेयर, एंड वट इट विल बी इक्वल टू जी फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट, दिस इज कोर लिम सेंटर 2 times प्लस हाफ ऑफ W, हाफ ऑफ W. सो दिस मीन्स दैट योर L, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी ड्रॉ दिस शेप। This is going to be an hair shape like this, and this is like this, and half over here like this, and then half over here like this. So over here like this. Now, this distance over here is equal to L for this one. This distance is equal to W. ठीक है जी? So now, if I want to find out the length first, length would be equal to 2 times your CL, हाँ D है, जो D है आपकी अगली बुक के हिसाब से D है, core limb center, ये please, ये variables को ध्यान से, core limb center CL and then multiply it with W, ठीक है? So this is your length, and as far as the weight is concerned, your weight is going to be, first of all, the area, this will be LW, then subtract region over here, that region would be subtracted this region, this one and this one. Ji, kitna hoga ye? 1.7933 1.10 ji, ab zara add karo in saron ko जी। व्हाट विल बी द वेट? एल डब्ल्यू माइनस, भाई देखो एक तो ये ट्राइंगल आ गई डब्ल्यू बाय, दिस इज आल्सो डब्ल्यू, दिस इज आल्सो डब्ल्यू, हाँ एक आपका स्क्वायर बन गया डब्ल्यू स्क्वायर, सो दिस मींस एल डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू स्क्वायर। नाउ दिस ट्राइंगल, व्हाट इज दिस ट्राइंगल हाइट? डब्ल्यू बाय टू। व्हाट इज दिस विड्थ ओवर देयर? डब्ल्यू। सो ट्राइंगल का एरिया क्या होता है? बेस हाइट, half into base into height. So what is height over here? What is base? W. What is height? W by 2. So this is W square by 4. So minus W square by 4. क्या है? ये length आई आपके पास from you from this point to this point. This was center to center, core limb center. So 2 times core limb center over here plus this is W by 2, this is W by 2. ठीक है? So your length is equal to 2 times core limb center plus W, and the weight of each center is equal to LW minus W square minus W square by 4. So the total weight coming out is 95.047. अच्छा, फॉर दोज स्पेशली हसनैन हु हैज टेकन 0.4, बिकॉज ऑफ हिज 0.4 द वेट ऑफ शेप ए इन हिज ट्रांसफार्मर इज कमिंग आउट टू बी 94,
and if I would have gone with 0.33, the weight of the core is just 83, and weight of shape A core is 83.27. So you can see you are having a bigger core, so core losses are going to be on the higher side. Okay? So higher value of K means higher value of your R factor over there, phi over there, which was R is equal to phi over Ni. So over here, this is 83, this is 95. So there is already a 12 kilograms increase in shape A. For shape B, please calculate it. And for shape C, do the very same. This one will be multiplied again by SS, multiplied by 7.65, multiplied by KS, multiplied by 10 raised to power minus 6. One thing very important, I think so, in your book, this value of W square by 4 is written wrong. उन्हें वहाँ पे W square by 2 लिखा हुआ है. Please correct it in your book. मुझे याद आ गया ये गलती थी. अच्छा ठीक है जी. Let me take the attendance. ले लिया जी. इसी कोर टाइप ऑफ कोर नहीं, क्या आप कह रहे हो मिट्रेट कोर है? यस आप लोग. हाँ मैं एक सेकंड नहीं, हाँ मुझे प्रोजेक्टर बंद कर दो. हाँ वो स्टेपलर भी लेके आओ एक सेकंड. लेट मी